दोस्तों यो कर रहे हैं हम फ्रीजर रिपेयर। देखिए फ्रीजर हमने कैपलरी के पास से काट लिया। काटने के बाद कैपलरी में एक बहुत बारीक सा तार दिया है। तार देने के बाद इस कैपलरी की ब्लॉकेज खुल गई है। खुलने के बाद देखिए अब हम मार रहे हैं इसकी फ्लैशिंग। फ्लैशिंग मारने के बाद हम इस पे 62 नंबर की कैपलरी जो एसी वाली है उसका टक्का लगा देंगे इस पे। देखिए टक्का लगा के हमने करी लीकेज चेक, बिल्कुल ओके है, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं। आगे हमने फ्रिज की